नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है करेंसी खबर में। आज हम लेके आए हैं आपके लिए नई सुजुकी जिक्सर 2019 का नया मॉडल। तो जानते हैं कंपनी ने इसमें क्या बदलाव किए हैं, कैसा है इसका इंजन, क्या है एक्सप्रेस शोरूम। तो चलिए शुरू करते हैं। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ने शुक्रवार को अपनी मोटरसाइकिल जिक्सर 2019 का नया मॉडल पेश किया है। इसकी दिल्ली शोरूम में कीमत 1,02,12 रुपये है। कंपनी ने एक रिलीज में बताया कि नई सुजुकी जिक्सर 3 रंगों में आएगी: मेटेलिक टाइटन ब्लू, ग्लास स्पार्कल ब्लैक और मेटेलिक सोनिक सिल्वर। नई जिक्सर में 155 सीसी का 4 स्ट्रोक इंजन है। कंपनी में इसमें ABS एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम का फीचर भी दिया गया है। बाइक की डिज़ाइन नई है, जिससे वो पहले से भी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखती है। नई सुजुकी जिक्सर में LED हेडलाइट दी गई है। टैंक में भी हल्का बदलाव किया गया है, जो कि बाइक के लुक को अट्रैक्टिव बनाता है। पीछे की तरफ से यह बाइक हाल ही में लॉन्च की गई जिक्सर SF की तरह दिखती है। टेल लाइट भी LED है। इसके अलावा सिंगल पीस सीट की जगह नई बाइक में स्प्लिट सीट भी दी गई है। बाइक में नई डिज़ाइन का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जिसमें स्पीड, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, फ्यूल गेज और गियर पोजीशन जैसी जानकारी मिलती हैं। नई जिक्सर 3 कलर में आई हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। तो सुजुकी जिक्सर 155 सीसी सिंगल सिलेंडर फ्यूल इंजेक्टेड इंजन है। यह इंजन 8000 RPM पर 13.9 bph का पावर और 6000 RPM पर 14 Nm टॉर्क जनरेट करता है। इंजन 5 स्पीड गियरबॉक्स से लैस है। सुजुकी की है नेट बाइक सिंगल चैनल ABS दिया गया है। जिक्सर को ऐसे लोगों को ध्यान में रखकर तैयार किया गया है जो हर यात्रा के दौरान दमदार प्रदर्शन का अनुभव करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि कंपनी को भारत में अपने मोटरसाइकिल पोर्टफोलियो को बढ़ाने की खुशी है और कंपनी का सेगमेंट में मार्केट शेयर को बढ़ाने की रणनीति पर काम कर रही है। कीमत के लिहाज से नई जिक्सर की सीधी टक्कर यामाहा FZ F1, TVS Apache RTR 160, 4V F1 ABS और होंडा सिटी हॉर्नेट 160R जैसी बाइक से होगी। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि क्या है सुजुकी जिक्सर के 2019 के नए मॉडल्स में क्या क्या नई खूबियाँ आई हैं। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सुझाव या शिकायतें हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे हम आपको नई नई जानकारियाँ जल्दी से जल्दी देते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।